लो दोस्तों, यह है कैस्ट्रॉल इंजन ऑयल 20W40 जो बाइक के लिए आता है। दोस्तों, इसमें जो इंजन ऑयल आता है वह बहुत ही शानदार क्वालिटी का इंजन ऑयल आता है। अगर दोस्तों आप अपनी बाइक में कैस्ट्रॉल 20W40 को डलवाओगे तो आपका जो इंजन है वह काफ़ी ज़्यादा दिनों तक सर्विस देगा। और दोस्तों, इसकी लोकल क्वालिटी से आप अच्छी तरह सावधान रहे, क्योंकि इसमें लोकल भी आता है। दोस्तों, इस पर जो QR कोड दिया रहता है उसको स्कैन जरूर करें। अब इसकी MRP 438 रुपये हो चुकी है।